आप सबने हिचकी मूवी तो देखी होगी। कैसे उसके अंदर उसको बार बार हिचकी आती रहती है, मतलब बचपन से हिचकी आती रहती है, मतलब वो तो उसको एक बीमारी होती है। लेकिन क्या आप कभी सोच सकते हैं कि रियल लाइफ में भी मतलब कोई इतने समय तक मतलब हिचकी खा सकता है? देखो, हमारी हिचकी तो 5-10 मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटे के अंदर चली जाती है, पर उस मूवी में पूरी ज़िंदगी तक रहती है। पर एक रियल आदमी भी ऐसा ही है। चार्ल्स ऑसबर्न नाम का एक व्यक्ति है जिसको 69 ईयर्स तक हिचकी आती रही लगातार। सोचो, इतने टाइम तक। अगर ये फैक्ट आपको अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियोस को लाइक करो। थैंक यू।